हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। और जैसे कि आप सभी को पता है और आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे कि डीएसएसबी की जो ग्रेड 4 की टाइपिंग है उसका जर्नल इंस्ट्रक्शंस का जो है वो आ चुका है नोटिस। और आई होप कि लास्ट नोटिस जो कि इन्होंने डाला हुआ था जिसमें टाइपिंग की लैंग्वेज सिलेक्ट करनी थी, इंग्लिश में आप टाइपिंग देना चाहते हो या हिंदी में टाइपिंग देना चाहते हो, उसे आपने ऑन टाइम सेलेक्ट कर दी होगी। उसको टाइपिंग का लैंग्वेज सिलेक्ट करने की जो डेट थी वो 13 थी लास्ट डेट, और 15 जुलाई को ही ये एक नया नोटिस आ जाता है डीएसएसबी की तरफ से जनरल इंस्ट्रक्शंस का। अब इसमें हम देखने वाले हैं कि किन किन बातों के लिए वो कह रहे हैं। सबसे पहले इम्पॉर्टेंट नोट में ये चीज़ मेंशन है क्लियरली कि जो आपका टाइपिंग टेस्ट होना है वो स्क्रीन टू स्क्रीन मोड में होना है। और इन्होंने मॉक टेस्ट जो है उसका लिंक भी प्रोवाइड करवाया है। और जैसा कि इन्होंने बोला हुआ है कि 9 जुलाई से लेकर 13 जुलाई तक कैंडिडेट्स ने अपने टाइपिंग का मीडियम जो है वो चूज़ कर लिया होगा, और जिसने कोई भी लैंग्वेज चूज़ नहीं करी है उसका बाय डिफ़ॉल्ट इंग्लिश ही कंसीडर किया जाएगा। डीएसएसबी ने एक मॉक टेस्ट भी प्रोवाइड करवाया है जिसमें किस तरीके का आपको एग्ज़ाम इंटरफेस देखने को मिलेगा एग्ज़ाम के वक्त, वो उसमें क्लियरली मेंशन है और आप वहाँ पे अपने टाइपिंग भी कर सकते हो। अब यहाँ पे भी एक प्रॉब्लम आ रही है स्टूडेंट्स को जिनका इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट है, उन्हें तो कोई दिक्कत नहीं आ रही, वो डायरेक्ट मॉक टेस्ट पर जा रहे हैं और अपने टाइपिंग टेस्ट को चेक कर सकते हैं उसका जो एग्ज़ाम इंटरफेस है वो किस तरीके का होगा। जो प्रॉब्लम आ रही है वो हिंदी वाले कैंडिडेट्स के साथ आ रही है। तो सबसे पहले हम उन जो डाउट्स हैं उनको एक एक करके लेना शुरू करते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं डीएसएसबी ने जो मॉक टेस्ट का लिंक प्रोवाइड करवाया उसका इंटरफेस जो है वो कुछ इस तरीके से है। इस पर आप साइन इन पे क्लिक करेंगे तो सबसे पहले तो हम ये चीज़ समझ लेते हैं कि किस तरीके से टाइपिंग टेस्ट जो है वो कंडक्ट कराया जाने वाला है। तो जैसे कि पहले भी बच्चों के डाउट्स थे कि हमें ट्रायल पैसेज जो है उसको टाइपिंग के लिए मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो पेपर टू स्क्रीन के में टाइपिंग में ट्रायल पैसेज के लिए टाइम नहीं दिया था, बट हमारी स्क्रीन टू स्क्रीन की टाइपिंग हो रही है। तो इसमें स्पेशली मेंशन किया हुआ है कि हमारे को पहले प्रैक्टिस टाइपिंग टेस्ट जो है वो दिया जाएगा, और ये जो प्रैक्टिस जो टेस्ट है वो हम 2 बार कर सकते हैं और वो दोनों ही 2-2 मिनट के होंगे। देन उसके बाद आप जितने भी कैंडिडेट्स हैं एग्ज़ाम में अपीयर होने वाले, अपने कीबोर्ड्स वगैरह अच्छे से चेक करने के बाद, आपकी कंफर्मेशन के बाद कि आपका जो कीबोर्ड है वो अच्छे से वर्क कर रहा है नहीं कर रहा है, आपको कोई इशू तो नहीं है, देन सबका अप्रूवल मिलने के बाद जो एक्चुअल टाइपिंग टेस्ट है वो कंडक्ट होगा जो कि पूरे 10 मिनट का होगा इस तरीके से। और जो आपकी टाइपिंग स्पीड होगी वो एक्चुअल टाइपिंग टेस्ट की ही कंसीडर की जाएगी, प्रैक्टिस टाइपिंग टेस्ट की स्पीड जो है वो कंसीडर नहीं की जाएगी। और इन इंस्ट्रक्शंस में ही यही चीज़ मेंशन है। और ये चीज़ जो है वो किसी पर्टिकुलर सिर्फ और सिर्फ लैंग्वेज के लिए नहीं है, सिर्फ इंग्लिश के लिए नहीं है, यही सेम चीज़ हिंदी टाइपिंग के ऊपर भी एप्लीकेबल होती है। हिंदी टाइपिंग में भी सेम प्रैक्टिस के 2 टेस्ट दिए जाएंगे 2-2 मिनट के, और फिर उसके बाद आप सारी चीज़ें बहुत स्मूथली हो रही हैं तो देन उसके बाद एक्चुअल टाइपिंग टेस्ट जो है वो कंडक्ट कराया जाएगा जो कि 10 मिनट का होगा, और जो स्पीड है वो आपकी एक्चुअल टाइपिंग टेस्ट की ही कंसीडर की जाएगी। तो अब चलते हैं इस नोटिस के सेकंड पॉइंट पे। तो सबसे पहले तो हम्बल रिक्वेस्ट यही है कि आप सेंटर पे बिल्कुल टाइम पे पहुंच जाना, क्योंकि लेट एंट्री बिल्कुल भी अलाउड नहीं है। और जब आपने प्री क्वालिफाई कर लिया है और ये इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी है तो प्लीज़ इस अपॉर्चुनिटी को मिस मत करना। वीडियो अगर ये आपको पसंद आ रही हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि आपकी एक लाइक और सब्सक्राइब से ही मुझे नेक्स्ट वीडियो बनाने की मोटिवेशन मिलती है। तो चलते हैं वापस अपने टॉपिक पे। नेक्स्ट जो डाउट आ रहा है कैंडिडेट्स का वो ये है कि इंग्लिश में
जो टेस्ट है वो स्मूथली हो रहा है, बट अगर हम हिंदी का जो मॉक टेस्ट DSSB ने प्रोवाइड करवाया है, हम उसके थ्रू मॉक टेस्ट पे जाते हैं, इंस्ट्रक्शंस पे एग्री करने के बाद जब एक्चुअल टाइपिंग टेस्ट देते हैं, तो हम टाइपिंग टेस्ट पे जैसे ही अपनी कीज़ प्रेस करते हैं तो वहाँ पे इंग्लिश में लिखा हुआ आ रहा है। हिंदी में जैसे कि हमें फ़ॉन्ट वगैरह सेलेक्ट करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है, तो इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है। एट द टाइम ऑफ सेंटर जो है ये चीज़ जो है वो आपको देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि उस वक्त अब ऐसा तो होगा नहीं कि हमारे साथ में एक इंग्लिश टाइपिंग करने वाला स्टूडेंट है, फिर उसके बाद हिंदी वाला, इंग्लिश हिंदी, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। इंग्लिश वाले जितने भी स्टूडेंट्स होते हैं उनकी एक अलग लैब अलॉट होती है, और हिंदी वाले जितने भी स्टूडेंट्स होते हैं उनकी एक अलग लैब अलॉट होती है। और इंग्लिश का जो टाइपिंग टेस्ट है वो तो किसी भी नॉर्मल कंप्यूटर पे कंडक्ट कराया जा सकता है, लेकिन हिंदी का टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट करवाने के लिए उस सिस्टम के अंदर स्पेसिफिक फॉन्ट्स को इंस्टॉल करना ये इम्पॉर्टेंट होता है। और जैसा कि DSSB ने अपने नोटिस में क्लियरली मेंशन किया हुआ है कि हिंदी स्किल टेस्ट के लिए वो लोग क्रुटिदेव, मंगल इंस्क्रिप्ट और मंगल रमेंटिंगेल इन तीनों फॉन्ट्स को देने वाले हैं। पहले भी DSSB के हिंदी फ़ॉन्ट को लेके कैंडिडेट्स काफ़ी परेशान थे कि फ़ॉन्ट कौन सा मिलेगा, बट एट द टाइम ऑफ एग्ज़ाम हमें सारे फ़ॉन्ट्स जो हैं वो प्रोवाइड करवा दिए गए थे इन्विजिलेटर्स ने। और जो टाइपिंग टेस्ट है वो हमारा 10 मिनट का होने वाला है, लेकिन जो PWD कैंडिडेट्स हैं उनका जो टाइपिंग टेस्ट है वो 15 मिनट्स का होगा। जब आपका प्रैक्टिस सेट स्टार्ट होगा उससे पहले आपको ऑप्शन दिया जाएगा कि आप कौन से फ़ॉन्ट के साथ टाइपिंग करना चाहते हैं, तो उसी के अकॉर्डिंग आप अपना फ़ॉन्ट सिलेक्ट कर सकते हैं। सो आई होप कि ये जो वीडियो है और जो मैंने इन्फॉर्मेशन आपको दी है उससे आपके डाउट्स क्लियर हो गए होंगे, पर अभी भी आपका कोई डाउट रह जाता है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछेगा। मैं ट्राई करूँगी कि आपकी उस डाउट को जल्द से जल्द क्लियर कर सकूँ। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। बाय बाय एंड टेक केयर।